सभी लोग, बारिश का मौसम चल रहा है, सबको खांसी नज़ला जुकाम की शिकायत हो रही है, तो हमने सोचा कि आज हम चाय का मसालेदार सा मसाले की रेसिपी शेयर करते हैं। तो यहाँ पर हमने सारे मसाले ले लिए हैं। मसाले कुछ यूँ हैं, आपको स्क्रीन पर नज़र आ जाएंगे। धनिया और पुदीना और टकनी मिर्च और ये सारी चीज़ें हमने लेकर ग्राइंड कर लिए है, बिल्कुल बारीक सा हमने ग्राइंड कर लिया है। अब हम इसे जब भी हम 2 कप चाय बनाएंगे तो इसमें एक छोटा 1 चौथाई चम्मच हम ये मसाला ऐड कर देंगे चाय में, तो मज़ेदार से चाय बन के रेडी हो जाएगी। हमारा गरम मसाला ग्राइंड हो चुका है। अब हमने पहले ही चाय रख दी थी बनाना, अब देखते हैं उसमें कितनी बनी। और यहाँ पर हमने दूध रखा था, वो भी पूरा बॉयल हो चुका है। देखा हमने बारिश पड़ रही है तो क्यों ना पकौड़ी ही बना। यहाँ पकौड़ियों का सामान भी हमारा रेडी है। आलू चॉप हुए रखे हैं, हरा धनिया भी रखा